पकड़ लो पकड़ लो पकड़ लो पकड़ लो, आगे हाथ लगा के ना पकड़ लो। चलेंगे? हाँ चल। 9 सेकंड हो गई। सुई बड़ी नीचे आ गई टिक्का की, वो तो तेल पड़ी है। तेल तो मन लगा बनते ही हो, तेल तो मन लगा बनते ही हो लगी। बच्चे को जब बंग है भाग दिख गई यार। हाँ नहीं फिर सड़क कौन सी है? सड़क बीच आ गया, बीच आ गया। तेल बड़ा है, खून बड़ा है। दिन है क्या? दिन मारती गेट ऊंची पड़ी गए। पकड़ लो तो यहाँ पकड़ लो, छोड़ दे। बताओगे वो पटना गाड़ी में बताओ। ये तो मशीन में काउंटर है।
जंपिंग करवाते हैं वो कहाँ रह जाता है यहाँ से? जंपिंग 3 किलोमीटर आगे, लेकिन आजकल बंद है। 3 किलोमीटर आगे बंद है अब। कब चलता है? वो सितंबर है। सितंबर अक्टूबर में क्या? हाँ, सितंबर से चालू हो जाएगा जून तक। अच्छा अब जाते नहीं क्या और टूरिस्ट वगैरह उधर? नहीं, बंद है, 2 महीने बंद है। अच्छा, और कोई देखने वाली जगह है इधर? वही है। जाता हूँ। वो 3 किलोमीटर है, उसके अंदर एक बारी में है, बस यार। हैं? लोकल ब्यूटी है। लोकल गुटियाँ हैं, लोकल गुटियाँ, लोकल गुटियाँ हैं, यही रहने वाले। लोकल गुटियों का डर नहीं लगता है। शामला रोड, हैं? शामला रोड है। हाँ। हाँ, छोटे-छोटे बच्चे बच्चा है जिसका शिक्षा किया ले रहा है। अब पूछो हो ना। हाँ, मंच दिया है। जंपिंग कहाँ है?